दोस्तों अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और पास में बेल आइकन में प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आ जाए सबसे पहले। हाय दोस्तों, आज हम बताएंगे कि वीडियो का बैकग्राउंड नॉइज़ कैसे रिमूव करें। तो हम सब जब एंड्रॉयड मोबाइल से रिकॉर्ड करते हैं वीडियो, तब हमारे वीडियो क्वालिटी का नॉइज़ बहुत ख़राब हो जाते हैं। उसको रिमूव करना हम सिखाएंगे। तो रिमूव करने के लिए पहले आप एक ऐप का ज़रूरत है। ऐप का नाम है लक्सिस ऑडियो एडिटर। आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिएगा। मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ। तो डाउनलोड करके इसको ओपन करिए और आप ऐसा पेज होगा, ओपन होगा। तो आप इससे आप ओपन पे क्लिक करें। ओपन पे क्लिक करके आप अपना फाइल चूज़ कर लीजिए, अपना ऑडियो चूज़ कर लीजिए जिसको भी आप नॉइज़ रिमूव करना चाहते हैं। मैं इसको चूज़ कर लेता हूँ। ओपन लोड हो रहा है, हो गया। और देखिए इसका नॉइज़ क्या है। तो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और पास में बेल आइकन में प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आ जाए सबसे पहले। देखिए बहुत ख़राब है। इसका नॉइज़ हम रिमूव करेंगे तो ये 3 वाले डॉट पे क्लिक करें, इफ़ेक्ट, और नीचे जाइए और नॉइज़ रिडक्शन, इस पे क्लिक करके रेट बढ़ा दीजिए और अटैक रिलीज इसको थोड़ा सा कम कर दीजिए और अप्लाई कर दीजिए। देखिए थोड़ा कम हो गया। और इसको देखिए। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और पास में बेल आइकन में प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आ जाए सबसे पहले। देखिए इसका नॉइज़ थोड़ा सा रिमूव हो गया। तो ऐसे करके आप नॉइज़ रिमूव कर सकते हैं। और इस ऑडियो को जिस वीडियो से भी आप काट किया होगा तो उस वीडियो को फिर से ज्वाइन कर दीजिएगा। काइनमास्टर से भी कर सकते हैं। तो इसको सेव कर लीजिए। सेव हो रहा है, सेव हो गया। तो करके आप नॉइज़ रिमूव कर सकते हैं। तो थैंक यू फॉर वाचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब।